प्रेसिडेंट सिंहपुर डेवलपमेंट सोसाइटी, प्रिंसिपल मैडम, APO सर, जितना भी PFC टीचिंग स्टाफ और यहाँ जितना भी आया हुआ मेरा दोस्त, मेरा भाई, मेरा वर्कर्स, मेरा वेल विशर, पब्लिक लीडर्स, गांवबुढ़ा, जितना भी यहाँ आया आप सबको मेरा दिल से नमस्कार और आप सबको आज का दिन के लिए हम बधाई देते हैं। वैसे मैं आपका बीच में आज 11 साल होगा, आप सब हमको मालूम है किस किस्म का आदमी और कैसे बात करता है। मैं उन लोगों में से नहीं है, बात आपको अपनों को बात करने के लिए प्रिपरेशन करके या लिख के आके मैं ऐसे बात नहीं करता और मैं ज़्यादा हिस्ट्री को भी बिलीव नहीं करता। मैं बिलीव करता हूँ अच्छाई को। अगर हमारा पूर्वजों ने